सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू रील ब्लॉग। और देख सकते हो आप, आज मैं आया हूँ संडे राइड पे अकेले अकेले ही, क्योंकि मेरे सारे दोस्त बिजी थे तो कोई आ नहीं पाया। तो देख सकते हो आप, यहाँ पे बहुत प्यारा व्यू दिख रहा है, जो कि मैं आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं आप, प्यारा सा व्यू मेरी धन्नों के साथ। तो ये कुछ यहाँ का व्यू है और मैं यहाँ पर रुक के पिछले आधे घंटे से बस इसके मज़े ले रहा हूँ। तो आप इंजॉय करिए, मैं आपको कुछ सिनेमैटिक शॉट्स दिखाता हूँ। ठीक है गाइस, देखिए।